हमारी इसकी है ऑडियो लेफ्ट या राइट किसी में भी इसमें जोड़ सकते हैं। आपके पास डुअल चैनल का डुअल चैनल जोड़िए, नहीं तो इसको यहीं से मैं स्पीकर के को पैरेलल कर दूंगा। वोल्टेज अच्छा खासा है इसका, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर जो इनपुट पिन थी पॉजिटिव की, उसमें हम जोड़ देंगे मे बी तीसरे नंबर की इनपुट पिन पॉजिटिव की थी। हाँ, पॉजिटिव थर्ड नंबर की पिन थी। तो थर्ड नंबर की पिन एक कैपेसिटर से कनेक्टेड है। तो वो कौन सा कैपेसिटर है, चलिए देखते हैं। इस वाले कैपेसिटर से कनेक्टेड है वो थर्ड नंबर की पिन, तो यहीं से मैं इसको कनेक्शन कर लेता हूं। तो इसमें मैंने कनेक्शन कर लिया है।